दोस्तों नमस्कार, दीप्ति इलेक्ट्रॉनिक्स में आपका स्वागत है। दोस्तों ये है स्वीटन कोलकाता ब्रांड का 4 ओम 60 वाट का एक वूफर। और ये वूफर मेरे शॉप पे आए थे रिकोन करने के लिए, और मैं इसे रिकोन किया। तो रिकोन करने की वक्त मैंने सोचा क्यों ना इसका एक वीडियो भी बनाया जाए, आप लोगों को दिखाया जाए। तो एक्चुअली मेरा काम ही था रिपेयरिंग करना इलेक्ट्रॉनिक्स का सारा सामान। तो अभी कैबिनेट के ऊपर बिज़ी हो गया हूँ, इसलिए रिपेयरिंग काम उतना कर नहीं पाता हूँ। लेकिन कभी कभी जो दोस्त लोग रहते हैं मेरे एरिया में, तो उनका भी काम करना पड़ता है। तो इसलिए मैं इसे रिकॉन किया। तो यहाँ पे जुपिटर ब्रांड का पेपर कोन मैं यूज़ किया, जो स्वीटन कंपनी भी उनके 40 वाट के ऊपर में यही पेपर यूज़ करता है। और ये डस्ट कैप है और अंदर में स्पाइडर कॉयल। तो इस वीडियो में मैं आपको पूरा डिटेल्स दिखाऊंगा, इसे कैसे मैंने रिपेयरिंग किया या रिकॉन किया, कॉयल, स्पाइडर, ग्लू कौन सा यूज़ होता है, सारा डिटेल्स मैं आपके साथ इस वीडियो में शेयर करूंगा। तो सबसे पहले मैं इसका आपका साउंड टेस्ट करके सुनाना चाहता हूं कि रिकॉन करने के बाद ये कैसा चल रहा है, एक बार सुन के देखिए। तो यहाँ पे प्लस और माइनस मैंने कनेक्ट कर लिया हूँ। यहाँ पे आपको एक छोटा सा टिप्स देना चाहता हूँ। दुनिया का जितने सारे स्पीकर हो, ऊफर हो, सबवूफर हो, फुल रेंज हो, जो भी हो, इसे ऐसे आप उल्टा रख दीजिएगा। रखने के बाद जो राइट साइड होगा पॉइंट, ये हमेशा प्लस है और ये लेफ्ट साइड हमेशा माइनस है। ऐसे करके नहीं। अगर किसी भी प्रकार आपके पास स्पीकर का यहाँ पे प्लस और माइनस का मेंशन नहीं है, आप समझ में नहीं आ रहा है आपको कि प्लस कौन सा है माइनस कौन सा है, तो आपको सीधा सा फंडा ऐसे स्पीकर को उल्टा रख दीजिए। दाहिना हाथ में राइट, बाइना हाथ में नेगेटिव। हो गया। तो चलिए इसको एक साउंड टेस्ट करके सुनते हैं। मैं यहाँ पे साउंड किंग का एक छोटा सा एम्पलीफायर लिया हूँ, इसे प्ले करता हूँ। तो चलिए दोस्तों, इसको रिकॉन करना स्टार्ट करते हैं।